नमस्ते, मैं डॉक्टर राकेश कुमार, MBBS MD पीडियाट्रिक्स फ्रॉम वात्सल्य हॉस्पिटल गोपालगंज। आज मैं आपसे इस मौसम में पूछे जाने वाले एक आम सवाल के बारे में बात करना चाहता हूँ। मुझे मानसून में ज्यादा खांसी क्यों आती है? मानसून गर्मी से राहत देता है, लेकिन नमी में अचानक वृद्धि, संक्रमण, फफूंद जिसको फंगस बोलते हैं, और धूल के कणों के लिए भी एक आदर्श वातावरण बनाते हैं। ये सभी आपके श्वसन मार्ग में जलन पैदा कर सकते हैं और खांसी के कारण भी बन सकते हैं। अगर आपको एलर्जी, अस्थमा या साइनस की समस्या रही है तो आपको इस दौरान सूखी खांसी हो सकती है। अपनी सुरक्षा के लिए नमी या सीलन वाली जगहों से बचें, गर्म तरल पदार्थ पिएं, अपने आसपास के वातावरण को साफ और सूखा रखें, और एक हफ्ते से ज्यादा समय तक रहने वाली खांसी को नजरअंदाज कभी नहीं करें। अगर आपको लगातार खांसी हो रही है, खासकर सांस फूलने या बुखार के साथ, तो कृपया अपने डॉक्टर से सलाह लें। इस मानसून में स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। नमस्कार।